क्या आप जानते हो कि बकरी की आंखें गोल नहीं बल्कि चौकोर होती है? हाँ, सुनने में अजीब लगता है पर यही सच है। इसकी वजह से बकरी लगभग 320 से 340 डिग्री तक अपने आसपास देख सकती है, यानी बिना सिर घुमाए चारों तरफ देखती है। ये तो शेर है। सॉरी सॉरी सॉरी। बकरियां अपनी इसी सुपर पावर की वजह से शिकारियों से बचने में काफी तेज होती हैं। और सबसे हैरानी की बात तो यह है कि जब बकरी सिर नीचे करके घास खाती है तो उनकी आंखें अपने आप चारों तरफ घूमकर सीधी हो जाती हैं, ताकि वह सब कुछ साफ साफ देख सके।